इतिहास गवाह है कि आज तक नमक में कभी कीड़े नहीं पड़े हैं और मिठाई में तो अक्सर कीड़े पड़ जाते हैं। अच्छे रास्ते पर कोई नहीं जाता और बुरे रास्ते पर सभी जाते हैं। इसलिए दारू बेचने वाले को कहीं नहीं जाना पड़ता और दूध बेचने वाले को घर घर गली गली कोने कोने में जाना पड़ता है और दूध वाले से बार बार पूछा जाता है कि दूध में पानी तो नहीं मिलाया है, और दारू में खुद अपने हाथों से पानी मिलाकर पीते हैं। वारे इंसान, बड़ी ही सुंदर बात कही है कि इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि उसे जानवर कहो तो वो नाराज हो जाता है और अगर उसे शेर कहो तो वो खुश हो जाता है। जब